अपने देसी पोल्ट्री फार्म में हम भी देख सकते हैं हम कि मुर्गियाँ खाना कितने शौक से खा रही हैं। आज मैंने आपके साथ एक स्टोरी शेयर करनी है बिलखुसूस ख़वातीन के लिए। आप देख सकते हैं कि मैंने काम जब स्टार्ट किया था तो मेरे पास तकरीबन 5 से 6 मुर्गियाँ थी। तो मैंने ये उनसे जो है ना सारी मुर्गियाँ आगे बढ़ाई हैं। तो ये मेरे पास तकरीबन आई थी देसी मुर्गी, तो उसके साथ फिर असील था, तो वो मेरी रलगडेर नस्ल की एक जो है ना आगे नस्ल तैयार हुई है, यानी कि जो कुड़क भी होती हैं और अंडे बच्चे भी करती है सारा। तो आपको मैं एक वीडियो बताऊंगी कि देसी अंडा कितना फ़ायदे वाला है और फार्मी अंडे का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये मैंने जब मुर्गियाँ बढ़ाई हैं तो ये घर का वेस्ट मटेरियल जितना भी होता है, यानी कि किचन का आप सालन कर लें, बच्चों वाले घरों में नूडल्स, पैटीज़, मैक्रोनीस क्या कुछ बनता है, तो वो भी सारा कुछ बच जाता है। तो वो भी ये सारा कुछ मुर्गियाँ खा लेती हैं ईज़िली। तो अगर इनकी अंडे की अच्छी पैदावार चाहिए हो तो आप क्या घर में जो मर्द हज़रात शौकीन हैं जिन्होंने मुख्तलिफ़ नस्ल के परिंदे पाले हुए हैं, वो जो उनका वेस्ट होता है वो भी ये मुर्गियाँ खा लेती हैं और हम औरतों को अंडे बच जाते हैं। तो अंडों का ये फ़ायदा होता है कि मैंने अपने घर का काफ़ी कुछ इन अंडों की वजह से बना लिया है, क्योंकि अंडे अच्छे खासे सेल होते हैं, क्योंकि ये बच्चे भी होते हैं मेरे पास। मुर्गियाँ जब कुड़क होती है तो मैं शौकिया तौर पे इनसे बच्चे भी ले लेती हूँ। तो बच्चे भी मैं पहले मेरे पास इनक्यूबेटर वगैरह भी थे, अब मेरे पास ये देसी मुर्गियाँ हुई हैं तो ये कुड़क हो जाती हैं ईज़िली। तो इनसे जब मैं बच्चे लेती हूँ मैं तकरीबन एक मुर्गी 3-3 4-4 क्लच लेती हूँ। तो उससे ये होता है कि मैंने अपनी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें बनाई हैं, ये नहीं कि डेकोरेशन की चीज़ें जो औरतों को शौक़ होता है चीज़ें बनाने का वो। और दूसरा ये है कि औरतों को जो है ना ख़ास करके वो एक एक चीज़ के लिए धरमान नहीं होना पड़ता। आजकल महंगाई के दौर में मर्दों के अखराजात वैसे भी बहुत ज़्यादा है। ये घर में औरतें बच्चे ये चीज़ें पाले, उससे यह है कि उनका अपना जो एक्स्ट्रा जो ज़रूरियात की चीज़ें होती हैं वो बाहर से जो है वो पूरी होती रहती हैं इन मुर्गियों के ज़रिए। और तो एक तो बंदे को खाने के लिए अंडे वाफर से मिलते हैं, केक बनाएं, गोगियाँ बनाएं, कुछ भी बना लें घर के। वो कहते हैं ना घर की मुर्गी दाल बराबर। तो ये हिसाब होता है। अगर आपको इस तरह की कोई मुफीद टिप्स चाहिए हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, क्योंकि ये अब बरसात का मौसम स्टार्ट हो गया तो इसमें ये परिंदों में काफ़ी ज़्यादा जो है वो हो सकता है बुखार, ज़ुकाम, सांस की बीमारी। इसके लिए मैं आगे आपको चल के बताऊंगी कि इसके लिए आपको क्या करना है, ठीक है। इस तरह मेरे चैनल के साथ आप जुड़े रहें और आगे शेयर करें, ताकि जिस किसी और बंदे को शौक़ हो असील के बारे में और देसी के बारे में, तो वो बंदा जो है ना वो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, फॉलो सारा कुछ करे। तो इंशाल्लाह मैं इससे बेहतर वीडियोस बनाने की कोशिश करूँगी। कोई भी आपका सवाल हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह।